हे गाइस वेलकम टू technicalsayan यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज जो आप थंबनेल पे देख चुके हैं कि 1,000 रुपये में पीसी बिल्ड, तो आज देखेंगे मेरे चैनल पर। और ये पीसी बहुत ही लो है, मतलब इस पर आप सिर्फ ऑफिस का कुछ काम, इंटरनेट एक्सेस, यूट्यूब चला सकते हैं, यूट्यूब वीडियो देख सकते हैं, वीडियो एडिटिंग नहीं कर सकते हैं, छोटा मोटा कुछ गेमिंग कर सकते हैं। उसका बाकी का जो वीडियो है, बाकी का जो वीडियो का प्रोसेस है, फुल बाय स्टेप मैं बाद में आपको दिखा दूंगा। यह सिर्फ मतलब मैं एक आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ कि मैं कौन सा चीज़ बाई कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। तो ये मदरबोर्ड 31 का मदरबोर्ड है और इसमें DDR1 और DDR2 दोनों का रैम स्लॉट है। और गाइस यहाँ पर आपको देखने मिलता है एक साटा और एक पाटा पोर्ट। और इस मदरबोर्ड का पूरा कॉस्ट पड़ा, फ़ैन, प्रोसेसर और मदरबोर्ड मिल के मुझको 500। और गाइस अब चलिए चाहते हैं सीधा हमारे कैबिनेट पर। तो गाइस कैबिनेट हमारा ये रहा। तो कैबिनेट मुझको पड़ा ज़्यादा से ज़्यादा 200 रुपये। उसके साथ ही मुझको SMS मिल गया कैबिनेट के साथ ही। कैबिनेट मतलब वो बेच नहीं सकता था, SMS लगा के बेच दिया 200 में, ठीक है। तो इसीलिए मुझको सस्ते में पड़ गया। लेकिन आप एक अच्छा सा वाला कैबिनेट खरीद लेना, 500 वाला, तो अच्छा ही होगा। उसके साथ मतलब कैबिनेट के साथ SMS फ्री भी मिल जाएगा आपको। उसके बाद आप हार्ड ड्राइव देख सकते हैं यहाँ पर। अब हार्ड ड्राइव हमारा है 200 रुपये का। तो गाइस 200 रुपये का हार्ड ड्राइव 20 GB का है और बहुत ही पुराना वाला है। जो साटा वाला पोर्ट तो यहाँ पर है ही नहीं, पाटा वाला ओल्ड पोर्ट है यहाँ पर पूरा। तो गाइस इसका जो पीसी का जो मतलब पूरा बिल्ट है, वो मैं आपको बाद में दिखा दूंगा। और ये है पाटा का पोर्ट और ये है साटा का पोर्ट। तो साटा का पोर्ट न्यू मॉडल में लगता है, अब पुराना मॉडल है इसलिए पाटा का पोर्ट। और यह है 500 MB रैम। 500 MB रैम बहुत ही कम है भाई, लेकिन चल जाएगा, ठीक है। तो Windows 7 लाइट इंस्टॉल कर लूँगा, चल जाएगा समथिंग कुछ, ठीक। इसका कॉस्ट पड़ा कुछ लगभग 100 रुपये और टोटल मेरा हुआ 1,000, ठीक है। और मैं आपको अभी असेंबलिंग कैसे करते हैं थोड़ा सा मतलब सिखाऊंगा। जो मेरा जब मैं कुछ दिनों के अंदर ही मैं मेरा पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ SSD के साथ, 4 GB रैम रहेगा उसमें, 41 का बोर्ड रहेगा, तब मैं आपको पूरा दिखा दूंगा स्टेप बाय स्टेप। 41 में कैसा गेमिंग होता है वो भी मैं दिखा दूंगा आपको। और इस वाले इस वाले मदरबोर्ड में कैसे चलता है वो वाला मैं पूरी तरीके से आपको दिखा दूंगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं कैसे इस पर नट नट लगाता हूँ, वो आपको मैं पूरा दिखा देता हूँ। तो यह मतलब ये जो चारों मैंने यहाँ पर लगाए हैं, ये मतलब ऐसे मदरबोर्ड को कैबिनेट से थोड़ा ऊपर रखते हैं क्योंकि शॉर्ट मोट नहीं हो जाए, ठीक है। वहाँ पे स्क्रू जाएगा, ठीक है। मैं आपको पूरा दिखा दूंगा कैसे स्क्रू लगाना है, करना है, पूरा दिखा दूंगा। तो देख लीजिए। अब वीडियो, असली वाला वीडियो आएगा 1 दिन या 2 दिन के अंदर, तब मैं आपको दिखा दूंगा ये पीसी चलता कैसा है। 20 GB हार्ड ड्राइव, 500 MB रैम में चलता कैसा है भाई, वही मतलब सब जानना चाहते होंगे, आप भी जानना चाहते होंगे। तो मैं आपको पूरा दिखा दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है नहीं दिखाऊंगा। तो दिखा देता हूँ आपको। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
see the horizon.